खांसी किसी भी लेवल की हो, किसी भी शिद्दत की हो, किसी भी किस्म की हो, किसी भी एज फैक्टर की स्टेज पर हो, ये अमल गाजी बाबा की जूतियों के सदके आपको शिफायाब फरमा देगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। देखिए, बहुत आसान तरीका है। हम जब दुनियावी तौर पर बीमारियों में, अलामात में और क़यामत के नज़दीक होने के बाइस तमाम लाइलाज बीमारियों के नज़दीक जाने लगे तो हमारा बिलीफ बुज़ुर्गों से दूर होता गया। और जब जब हम बुज़ुर्गों से दूर होते गए हम परेशान होते रहे। आज भी अगर हम बुज़ुर्गों की तरफ, आले रसूल की तरफ, सरकार की मोहब्बत की तरफ पलट आएंगे, हम शिफा के रास्ते पर लौट आएंगे।